सर्दी और जुकाम सबसे आम बीमारियों में से एक है और ये वायरल इन्फेक्शन के कारण होता है। सर्दी और जुकाम ठंड के मौसम में या साल के किसी भी समय हो सकता है। सर्दी और जुकाम होने पर आपको अपने डाइट का ख्याल रखना बेहद जरूरी होता है। यह इन्फेक्शन के खिलाफ लड़ने में मदद करता है और आपकी इम्यूनिटी को मजबूत बनाता है और बीमारी के लक्षणों को कम करने में मददगार होता है। आइए जानते हैं सर्दी और जुकाम से राहत पाने के लिए आप क्या खा पी सकते हैं। गर्म पानी का सेवन सर्दी और जुकाम के समय बेहद फायदेमंद होता है। यह आपके शरीर को गर्मी देता है और गले में जमी बलगम को पिघलाने में मदद करता है। गर्म सूप सर्दी और जुकाम के समय आपकी भूख को शांत करता है और आपको आराम पहुंचाता है। सूप पीने से आपको राहत मिलेगा और आपको गर्मी महसूस होगी। विटामिन सी से भरपूर सब्जियां और फल आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत करने में मदद करता है। साथ ये विटामिन आपके शरीर को इन्फेक्शन से भी बचाता है। विटामिन सी के लिए आप अपने डाइट में नींबू, संतरा, अमरूद, पपीता, टमाटर, आंवला, हरी मिर्च को शामिल कर सकते हैं। आप गर्म पानी में नींबू का रस और शहद मिलाकर पी सकते हैं। नींबू में विटामिन सी भरपूर होता है। इसको पीने से खांसी और जुकाम में आराम मिलता है। अदरक खांसी और जुकाम के लिए एक नेचुरल उपाय है। अदरक का रस, अदरक की चाय या अदरक के टुकड़े को पानी में उबाल कर पिए। आंवला में भी विटामिन सी की अधिक मात्रा होती है, जो आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाती है। आंवला का रस चूसने से खांसी और जुकाम में आराम मिलता है। दूध और हल्दी, गर्म दूध में हल्दी मिलाकर पीना बहुत फायदेमंद होता है। हल्दी में लाभकारी गुण है जो आपके सर्दी और जुकाम को कम करने में मदद करता है। सूखी खांसी होने पर, सूखी खांसी के लिए आप हल्का गर्म पानी, अदरक, शहद, नींबू का रस और तुलसी या पुदीना का रस ले सकते हैं। ये आपके खांसी को शांत करता है और राहत देता है। इस तरह सर्दी और जुकाम के समय अपने डाइट का ख्याल करके आप बीमारी के खिलाफ मजबूत रह सकते हैं और जल्द आराम पा सकते हैं। हेल्थी रहने के लिए सही डाइट का सही तरीके से लेना बहुत जरूरी है। सर्दी और जुकाम एक सामान्य हेल्थ प्रॉब्लम है जो हम सभी को समय समय पर होता है।